तो कैसे हो आप लोग दोस्तों। आप सभी के अच्छे होंगे दोस्तों। मैं आशा करता हूँ अगर आपने इस वीडियो को ओपन किया है दोस्तों, बिना फालतू बात के मैं आपको डायरेक्ट काम पे बात पे ले आता हूँ। अगर आपने इस वीडियो को ओपन किया, अगर आपको भी जिस ऐप में चाहो उस ऐप का अगर आप कितना भी चाहो, अगर उस ऐप में आवाज़ नहीं आए, अगर आप अपने किसी घर के किसी भी बच्चे को देते हो या फिर अपने किसी भी दोस्त को हैरान करते हो, अगर आप चाहते हो कि उस ऐप पर बिल्कुल भी आवाज़ ना आए, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना भाई। आपको मैं कुछ ऐसा बताऊंगा जैसे कि आप मेरे इस ओर देख सकते, सिर्फ एक चीज़ को ऑन करने के बाद आपको उस ऐप पर बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आने वाला। जैसे कि आप देख सकते यूट्यूब पर ही कितना भी साउंड कर लो, उसमें साउंड नहीं आने वाला है। चाहे वहाँ पर यूट्यूब ही क्यों ना, या फिर आपके मोबाइल में जितने भी ऐप से जितने भी साउंड आते हैं, अगर उनमें सिर्फ वो जो ऑप्शन मैं बताऊंगा, अगर आप उसको ऑन कर देते हो तो उससे आपको बहुत ही बेनिफिट होने वाला है। यानी कि उसमें बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आने वाला है। अगर आप अपने किसी दोस्त को इस चीज़ के लिए अगर हैरान कर जाते हो तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखना भाई। अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस चैनल पर आपको मैं हमेशा टेक्नोलॉजी से जुड़ी चीज़ें आपको मैं बताते रहने वाला, जिससे आपको हमेशा फायदा होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, और वीडियो अच्छा लगेगा दोस्तों तो वीडियो को लाइक कर देना, और जितना से वीडियो को फाड़ के शेयर करो भाई। तो चलिए भाई, आपको मैं स्क्रीन रिकॉर्ड पर ले जाकर इस चीज़ के बारे में आपको मैं फुल प्रोसेस जो होता है मैं कर देता हूँ। तो सिंपली आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आपको मैंने ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर भी दे दिया है। अगर वहाँ पर अगर नहीं मिलता है आपको तो आप यहाँ पर मेरे प्ले स्टोर पर आपको चले जाना और आपको म्यूट ऐप सर्च करना है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर, जैसे मैंने म्यूट यहाँ पर सर्च किया था, म्यूट आपको यहाँ पर जो फर्स्ट ऐप मिलता है आपको इसी ऐप को इंस्टॉल कर लेना। जैसे देखते हो आपको मैं इस ऐप को ओपन करके दिखाता हूँ। जैसे मैं इसको ओपन करता हूँ, आप देख सकते हो यहाँ पर आपको शुरू अलाउ का ऑप्शन मांगेगा 2 बार, तो आपको अलाउ करके इसके बाद फिर से आपको बैक को फिर से उसको ओपन कर लेना है। तो इतना प्रोसेस करने के बाद आपको ये चीज़ें आपको नज़र आ जाने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आपके उसके बाद आपको मैं दिखाता हूँ। जैसे आप यूट्यूब का यहाँ पर ऑप्शन मिलता है, तो मैं यूट्यूब का जैसे यहाँ पर ऑन करता हूँ और आपको मैं अभी यूट्यूब पर ले कर जाकर दिखाता हूँ। आप जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर अभी आपको मैं बताऊँगा, थोड़ा सा वेट करो 2 मिनट। यहाँ पर नेट मेरा स्लो चल रहा है, तो आप जैसे कि देख सकते हैं मैं यहाँ पर कोई भी वीडियो ओपन कर रहा था। यहाँ पर जैसे देखिए मैं इस वीडियो को ओपन करता हूँ, साउंड कितना भी कर ले आवाज़ नहीं आने वाला। जी हाँ दोस्तों, कितना भी मैं साउंड कर रहा हूँ नहीं आने वाला है। तो ये चीज़ आपको मैं फिर से वहाँ पर ले जाके दिखाता हूँ ये उसी ऐप में। और अगर आप मैं इसको ऑफ कर देता हूँ और मैं फिर से यूट्यूब पर जाता हूँ और आप अगर मैं इसको ऑन करता हूँ तो आप देखना भी आवाज़ आ जाएगी। भाई ये जानवर बेजुबा होते हैं, कुछ बोलते नहीं। जैसे कि आपने देखा कि यहाँ पर साउंड आने लगा। तो जी हाँ दोस्तों, अगर आपको मैं किसी और ऐप में भी करके दिखा सकता हूँ। जैसे कि आपको यहाँ पर बीडमेट का ऑप्शन मिलता है। बीडमेट में जैसे मैं इसमें करता हूँ, जैसे मैं बीडमेट ओपन करूँगा अपना, आप देखना अभी बीडमेट मैं ओपन कर चुका। तो जैसे आप देख सकते हो अभी, और हम वेट करते हैं, नेट मेरा स्लो चल रहा है तो थोड़ा सा 2 सेकंड का वेट है। उसके बाद आप यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं बीडमेट में कोई भी ऐप में से मैं इसको मैं अभी ऑन करता हूँ। जैसे आप देखना साउंड नहीं आने वाला है। यहाँ पर थोड़ा सा वेट करते हैं 2 सेकंड, तब तक मैं वीडियो को थोड़ा सा स्किप करते हैं 2 सेकंड के लिए। जैसे कि आप देख सकते हैं वीडियो स्टार्ट हो चुकी है और यहाँ पर कोई भी साउंड काम नहीं कर रहा है। अभी आप देख सकते हो कितना भी चालू साउंड काम नहीं कर रहा है। इसी चीज़ को आपको मैं फिर से करके दिखाता हूँ। उस ऐप में जाके ऑफ कर देना है। जैसे मैं इसको ऑफ करता हूँ, यहाँ पर आपको साउंड आना स्टार्ट हो चुका है। आप देख सकते हो साउंड आने लगा। इसलिए आपको 100% रियल ट्रिक बता रहा हूँ दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, और जितना हो सके वीडियो को फाड़ के शेयर करो भाई। हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना भाई, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो। चलिए दोस्तों, आपको मैं नेक्स्ट वीडियो पर फिर मिलता हूँ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। मैं फिर से एक नई ट्रिक के साथ मिलूँगा।